गुना में हुई तेज बारिश ने शहर की व्यवस्थाओं को प्रभावित कर दिया है। 90 मिलीमीटर से अधिक वर्षा दर्ज की गई है। भारी बारिश के कारण शहर के कई निचले इलाकों में पानी भर गया और लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। लगातार बारिश के चलते कई घरों और दुकानों में भी पानी घुस गया है। सड़कें जलमग्न से आवागमन प्रभावित हुआ है। गोविंद गार्डन क्षेत्र में पानी भरने से के बाद एक महिला के फंसने की सूचना पर एसडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची और उसे सुरक्षित बाहर निकाला। भारी बारिश को देखते हुए जिला शिक्षा अधिकारी ने नर्सरी से लेकर कक्षा 12वीं तक के विद्यार्थियों के लिए स्कूलों में अवकाश घोषित कर दिया है। प्रशासन ने लोगों से जलभराव वाले क्षेत्रों में सावधानी बरतने की अपील की है।